एक 35 साल का आदमी मेरे पास आया था। कान में घंटी बजती रहती है और रात को नींद नहीं आती है। डॉक्टर ने बोला नर्व डैमेज है, कुछ नहीं हो सकता। वो हार के मेरे पास आया। मैंने उसकी हिस्ट्री ली तो पता चला क्रोनिक स्ट्रेस है और सर्वाइकल टेंशन थी। टिनिटस का रूट कोज यही होता है। होम्योपैथी ट्रीटमेंट से 3 महीने में 70% आराम मिला, आवाज आनी कम हो गई और नींद आनी भी स्टार्ट हो गई। अगर आप भी अपने टिनाइटस का ट्रीटमेंट हमारे क्लिनिक पे करवाना चाहते हो तो डॉक्टर सोनी होम्योपैथी क्लिनिक, सिक्कर, राजस्थान।